जय माता दी, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको बता रही हूँ बच्चों को या बड़ों को कफ हो जाती है, बहुत से कफ हो जाती है। तो उसमें उन लोगों को सांस लेने में भी दिक्कत होती है और जगह जगह खांसी लो तो वो मुंह में कफ आती है तो अच्छा नहीं लगता है। तो पान के पत्ते हर जगह मिलते हैं हमारे भारतवर्ष में। पान के पत्ते ले लेने हैं 3 या 4 और उसको छोटे छोटे कट कर लेने हैं और उसको 1 गिलास पानी में उसको बॉईल करना है। जब वो आधा रह जाएगा, ठीक है, उसमें शहद डाल करके आप बच्चों को दोगे, सारी कफ पिघल जाएगी गर्मी से उसकी, और वो आपको कफ भी ठीक हो जाएगी और आपके सर्दी जुकाम में भी बहुत फ़ायदा होगा। थैंक यू।